वक्त बदल रहा है, चीजें बदल रही है, लोग जिंदगी से जाने लगे, अकेलापन अच्छा लगने लगा है और मैं शांत हो रहा। तू शांत नहीं हो रहा है, तू थोड़ा सा ज्यादा डार्क हो रहा है। तू एक काम कर, तू फटाफट मार्केट जा। और तुझे पता है तुझे मार्केट जाकर क्या करना है? मार्केट उठाने का है। अबे मार्केट नहीं उठाना है भाई, तू चोर है क्या? अरे वहां से गोरे होने वाली क्रीम उठानी है, वो लगाना है तुझे दिन रात।